तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारा काढ़ा बनके। सर्दी में लुत्फ़ उठाइए इसका और अपनी सर्दी जुकाम खांसी को दूर भगाइए। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं काढ़ा, जो सर्दियों में खांसी की जुकाम की सबकी दवा है। इसको बनाने के लिए हम लेंगे बारीक कूटी हुई अदरक, धनिया के बीज, काली मिर्च, हल्दी पाउडर, चाय पत्ती और पतासे और 1 गिलास पानी लेंगे। हम इसको गर्म करेंगे। हमने गैस को ऑन कर लिया है। देखो फ्रेंड्स, हम 1 गिलास पानी लेंगे और हम इसको तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये आधा गिलास ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम डालेंगे इसमें चाय पत्ती। चाय पत्ती में अच्छा सा उबाल आने देंगे। फ्रेंड्स, आपने देखा चाय पत्ती में अच्छा सा उबाल आ रहा है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, अब हम इसमें डालेंगे धनिया के बीज, अब हम गैस को लो फ्लेम पे कर देंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और अब हम डालेंगे जो हमने काली मिर्च कूटी थी वो, और लास्ट में हम डालेंगे इसमें पतासे। जैसे मैंने बताया फ्रेंड्स, इसको जब तक उबालेंगे ताकि ये उबल के 1 गिलास आधा नहीं हो जाए। फ्रेंड्स, हमारे काढ़े में अच्छा सा उबाल आ चुका है और 1 गिलास का ये आधा हो गया। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको बाउल में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारा काढ़ा बनके। सर्दी में लुत्फ़ उठाइए इसका और अपनी सर्दी जुकाम खांसी को दूर भगाइए। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।